अस्सलाम वालेकुम। इम्पीरियल किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे कढ़ाई पिज़्ज़ा, जिसके लिए हम इंग्रेडिएंट्स दिखाएंगे। ये पिज़्ज़ा सॉस है 1 कटोरी, ये 1 कटोरी दही है यहाँ पर, ये 2 कटोरी हमने मैदा छान के ले लिया है, ये 1 कटोरी मोज़रेला चीज़ है, ये बेकिंग पाउडर है, ये बेकिंग सोडा है, ये 1 टीस्पून शक्कर है, ये आधी टीस्पून नमक है, ये 2 टीस्पून ऑयल है, ये चिली फ्लेक्स है, ये ऑरिगेनो है। यहाँ हमने जो सब्जियाँ ली हैं, ये रेड चिली, ये शिमला मिर्च है, ये प्याज हमने काट के रखा है, ये टमाटर है, ये ग्रीन शिमला मिर्च है, ये स्वीट कॉर्न है। हम पिज़्ज़ा बेस बनाएंगे तो इसके लिए अब देखिए हम आटा लगा लेते हैं। पहले हम इसमें दही डाल देंगे 4 टीस्पून, कम होगा तो और डाल लेंगे हम। ये बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा है, ये शक्कर और नमक है, ये ऑयल है। अब इसको मिक्स कर लेंगे। इसमें दही थोड़ा और पड़ेगा। हमने 1 कटोरी सारा दही डाल दिया है इसमें। ये हमने इसमें सारा दही डाल दिया था। अब इसी से डो हम इसका मुलायम सा बहुत सॉफ्ट सा बना लेंगे। ये आटा मेरा गूंद चुका है। अब इसको हम तो आधे घंटे के लिए ढक के इसको रख देंगे। देखिए आटा मेरा अब ये हो चुका है। हम इसको निकाल लेंगे। अब इसकी लोइयाँ बनाएंगे। आटा बहुत अच्छा सा सॉफ्ट सॉफ्ट मुलायम मुलायम हो गया। तो अब इसको हम ये चकले पे रख लेंगे। इसमें हम ये आटा डालेंगे इस तरह से। इसको इसकी 2 लोई हम इस तरह से लोई हम इसकी हम इधर रख देंगे। और ये 1 लोई हमने इसको बेलन से बेलेंगे। अब इसको हम बेलेंगे। ये देखिए इस तरह से। बहुत पतला नहीं बेलना है, इसको मोटा ही बेलना है थोड़ा। जैसे हमने इसकी बेस बना दिया। ये देखिए इस तरह से मोटा मोटा हमें चाहिए। हम एक प्लेट लेंगे इस तरह की, इस तरह से। और इसमें हम ऑयल लगा लेंगे थोड़ा सा। इसे रख दिया। इसको हम यूं से इस तरह से चलेंगे। अब एक फोक लेंगे। हमें इस तरह से इसमें फोक से ये निशान लगा लेने, जिससे ये फूले ना। अब इसमें हम बेस लगा। अब इसमें हम पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। यहाँ पे हमने सॉस लगा दिया। इसमें हम मोज़रेला चीज़ डालेंगे। ये हमने चीज़ लगा दिया। अब इसमें हम सब्जियाँ, ये सब्जियाँ इससे
रेड शिमला मिर्च है, ये ग्रीन वाला, ये टमाटर है, ये प्याज, अनियन, बस ये हमने डाल दिया है। ओके, अब इसमें हम ये स्वीट कॉर्न, ये चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, आप देख सकते हैं ये कितना खूबसूरत लग रहा है और ये खट्टा ही खाने में बहुत अच्छा लगता है। इस पे से हम चीज़ और डाल देंगे। अब ये मेरा तैयार हो चुका है। अब इसको बेक करने के लिए हमने कढ़ाई में रखना है, तो हम इसे साइड में इसमें तेल लगा देंगे। अब ये हमने कढ़ाई पहले से आधे घंटे पहले से रख दिया था। ये देखिए गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम इसको इस तरह से रख देंगे, इसको ढक देंगे। इसको 15 मिनट हमें बेक करना है। ये देखिए मेरे 15 मिनट हो चुके हैं। अब हमने इसको चेक कर लिया था। अगर आपका 15 मिनट ना हो तो थोड़ी देर और रख सकते हैं। अब ये यहाँ पर ये हो चुका है। हम निकाल के दिखाते हैं आपको। देखिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही बढ़िया ये बना हुआ है। ये देखिए पिज़्ज़ा मेरा तैयार हो चुका है। इतना अच्छा पिज़्ज़ा कढ़ाई में तैयार हुआ कि आप समझ नहीं सकते कि हाँ ये पिज़्ज़ा कढ़ाई का बना हुआ है। देखिए अब हम इसको काट के आपको दिखाते हैं। ये नीचे से भी देखिए कितना अच्छा ये बेक हो चुका है। ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। ये देखिए पिज़्ज़ा मेरा खूब अच्छा सा बेक हो चुका है, तैयार हो चुका है। ये खाने के लिए तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर और कमेंट ज़रूर करिए और एक बार इसको बना के खाइए और हमारे इंपीरियल किचन को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन भी दबाइए। अल्लाह हाफिज़।